सेवस्व साधु पुरुषम जहि काम तृष्णा। पिताश्री, जीवन में हमारा अथवा आपका क्या है? धर्म का आश्रय लो और हमेशा परमात्मा के भजन का आश्रय लो और दूसरे को न तो गुण को देखो न दोष को देखो। इस प्रकार से आत्मदेव को गौकर्ण ने समझाया। धुंधकारी 5 वेश्याओं को लाया, अपने घर में रख लिया। वेश्या गुस्से आवेश में आके इधर मां अकेली बची। पिता तीर्थ यात्रा में तपस्या के लिए चले गए। मां थोड़ा दुखी थी, पर इसके उस अनैतिक कार्य से मां ने क्या किया? मां ने भी अपना प्राण परित्याग कर दिया धुंधकारी के दुख से। और गौकर्ण जी को पता चला। गौकर्ण जी ने क्या किया? जा करके इधर जो 5 वेश्याएं रहती सोते हुए, अग्नि ज्वाला तो दुखे न, सोते हुए धुंधकारी के मुख में अग्नि के अंगार को, ज्वाला को डाल के इसके प्राणों को लूट लिया, प्राणों को छीन लिया। अब जैसे अग्नि का ज्वाला यानी अंगार मुख में डाला और डाल के मार दिया, जिसकी अकाल मृत्यु कहते हैं। अब ये तो इसकी आकस्मिक मृत्यु हो गई और ये प्रेत योनि में चला गया। किंबा प्रेत पिशाचो वा राक्षसो संस्थि संशयः, और ये भयंकर प्रेत योनि में भटकने लगा। गौकर्ण जी ने इसका क्या किया? सुंदर जाकर के गया में श्राद्ध किया, लेकिन श्राद्ध करने के बाद भी इसके जीवन में परिवर्तन नहीं हुआ। लौट करके आए, ये अलग अलग स्वरूप में सामने आए। गौकर्ण जी ने पूछा, तेरा परिचय क्या है? इसने अपना परिचय बताया। अहम भ्राता त्वदीयोऽस्मिन् धुंधकारीति नामकतः, मेरा नाम धुंधकारी है, मैं आपका भाई हूँ। ये भागवत ही एक ऐसी कथा है जिसमें प्रेत भी अपनी पीड़ा को रखता है। इसलिए बंधुओं, भागवत में अगर जो सशरीर इस कथा का श्रवण करता है, क्या उसके जीवन में मंगल नहीं करेंगी? क्या अवश्य करती हैं। जब प्रेत योनि में फंसने वाला धुंधकारी कथा श्रवण करके और जीवन को श्रेष्ठ बना लेता है, तो ये हम लोग तो उस प्रेत से कहीं ठीक ठाक है ना। वो तो वायु था, जगह भी ढूंढता रह गया, बांस की वाटिका में जाके स्थान बनाया। तो बंधुओं, भागवत में प्रेत को भी मंगल प्रदान करती है। प्रेत योनि में धुंधकारी सुंदर भागवत श्रवण करने के लिए बैठता है। गौकर्ण जी के द्वारा, गौकर्ण जी ने सूर्य भगवान के द्वारा उपदेश प्राप्त किया और सूर्य नारायण भगवान ने कहा, गौकर्ण, तेरे जैसा विद्वान भाई हो कि अगर तेरा भाई प्रेत योनि के लिए छुटकारा दिलाने के लिए सुंदर श्रीमद् भागवत कथा वाचन कराओ। गौकर्ण जी ने धुंधकारी के लिए सुंदर श्रीमद् भागवत कथा श्रवण कराया और जैसे कथा श्रवण कराने के लिए धुंधकारी एक बांस की वाटिका में जाके बैठे और बैठ करके 7 दिवस सुंदर कथा का श्रवण किया। पहले दिन की कथा में पहली ग्रंथि, दूसरे दिन की कथा में दूसरी ग्रंथि, क्रमशः जैसे 7 दिवस पर्यंत 7वीं ग्रंथि पड़ गई। सशरीर आकर के भगवान के चरणों में पड़ गया और भगवान की स्तुति करने लगा। भगवान, आज इस भागवत ने हमारे जीवन में कितनी बड़ी मंगल कृपा प्रदान करती। कहने का भाव यह है, गया में श्राद्ध करने के पश्चात भागवत कथा कैसी है? तुभ्यम नमो जगत साक्षिन् ब्रूहि मे मुक्ति हेतुकम। ये श्रीमद् भागवत की कथा हमारे जीवन में हमेशा मंगलकारी, सुखकारी और भयंकर प्रेत योनि में भटकने वाले किस धुंधकारी के भी जीवन में मंगल किया। भागवत में 5 चीजें आवश्यक हैं। क्या? भागवत का ज्ञान, गान, ध्यान, कान और स्थान। क्या क्या? सबसे पहले भागवत का ज्ञान हो। तो कहा महाराज, एक ज्ञान वाला व्यक्ति ढूंढने कहाँ जाए?
ज्ञान वाला कहाँ मिलेगा? कहा ये तो ठाकुर जी की कृपा होगी तभी मिलेंगे। फिर कहा महाराज ज्ञान, फिर ज्ञान, और इसके बाद ध्यान, फिर कान, और तब सुंदर स्थान। भागवत के ज्ञान और गान में हमारा ये ध्यान और हमारा ये कान और ये सुंदर स्थान। लेकिन कहा महाराज स्थान मिल गया, पर ये ध्यान और ये कान तो स्थिर रहते नहीं हैं। अगर कान को स्थिर कर दिया तो ये ध्यान कहीं और चला जाता है, पर इस ध्यान को भी लगाना पड़ता है। धुंधकारी ने पांचों को एकाग्र किया, अपने ध्यान को, अपने कान को और सुंदर स्थान बना के बैठे और भागवत के ज्ञान में और गान में अपने मन को लगाया और कथा श्रवण करते इधर सुंदर अपने जीवन को मंगल बनाया। कथा इस प्रकार से 3 प्रकार के श्रोताओं की श्रेणी को बताया। भगवान इस कथा को सुनकर के धुंधकारी के लिए श्रेष्ठ विमान आया और सारे लोग इस विमान को देख करके धुंधकारी के भगवान की जय जयकार करने लगे और जय जयकार करते धुंधकारी के लिए मंगल किया। धन्य है धुंधकारी, तेरे जीवन में सारे लोग भगवान नाम जय जयकार करते और प्रार्थना करते हैं हमारा मन ध्यान गोविंद के और भागवत के उसमें लगा रहे। शंख ध्वनि घंटा घड़ियाल सब लोग धुंधकारी के दिव्य स्वरूप को देख करके और मंगल गान करते हैं। पुरुषार्थ की विश्वास की है ये नई कहानी कि पुरुषार्थ की विश्वास की है ये अमर कहानी। है ज्ञान की ये गंगा, है ज्ञान की ये गंगा, ऋषियों की अमर वाणी। है ज्ञान की ये गंगा, ऋषियों की अमर वाणी। पुरुषार्थ की विश्वास की, पुरुषार्थ की विश्वास की है ये अमर कहानी। है ज्ञान की ये गंगा, ऋषियों की अमर वाणी। है ज्ञान की ये गंगा, ऋषियों की अमर वाणी। परम पिता की गोद गया है। धुंधकारी को मोक्ष दिया है, परम पिता की गोद गया है। ये ज्ञान की ये मोक्ष की, ये ज्ञान की ये मोक्ष की अमृत भरी कहानी। ज्ञान की ये गंगा, है ज्ञान की ये गंगा, ऋषियों की अमर वाणी। है ज्ञान की ये गंगा, ऋषियों की अमर वाणी।
सत्संग का तुम लाभ उठा लो, अपना जीवन सफल बना लो। सत्संग का तुम लाभ उठा लो, अपना जीवन सफल बना लो। आराध्य के वैराग्य की, आराध्य के वैराग्य की है ये अमर कहानी। ज्ञान की गंगा ऋषियों की अमर वाणी, ज्ञान की गंगा ऋषियों की अमर वाणी। पुरुषार्थ की विश्वास की, पुरुषार्थ की विश्वास की है ये अमर कहानी। ज्ञान की ये गंगा ऋषियों की अमर वाणी, ज्ञान की ये गंगा ऋषियों की वाणी। श्रीमद् भागवत श्रीमद् भागवत श्रीमद् भागवत श्रीमद् भागवत। बोलिए श्रीमद् भागवत महापुराण की। जय। इस तरह से धुंधकारी ने भागवत की कृपा प्राप्त करके आज गोविंद के धाम के लिए प्रस्थान किया। इधर सारे देवता धुंधकारी के लिए मंगल करते हैं। प्रहलाद स्थालधारी तरल गति तया, चौद्धव कांस धारी नाधाई सुररसी। सरस कुशलया राग कीर्तने ते, इंद्रोवादि मृदंगम जय जय सुकरा कीर्तने ते कुमार। यत्राग्रे भावभक्ता सरसरचनया, व्यासपुत्रो बभूवः। प्रहलाद जी ताली बजाने लगे और उद्धव जी कांस बजाने लगे और देवर्षि बाबा नारद वीणा बजाने लगे और इंद्र जी मृदंग बजाने लगे और सनत कुमार जी जय जयकार कीर्तन करने लगे। और यत्राग्रे भावभक्ता सरसरचनया, व्यासपुत्रो बभूव। व्यास जी के पुत्र सुखदेव जी सुंदर वाचन गान करने लगे। इस प्रकार से धुंधकारी के जीवन में मंगल कृपा प्रदान किया। ये भागवत की महत्वता है। आप किसी भी तरह से इन केन प्रकारेण एक बार भागवत का शरण स्वीकार कर लो। भागवत हमेशा हर उसमें मंगलकारी कृपा करती हैं। इन प्रसंगों को बताते भागवत सुनने का विधान बताया। कौन से महीने में सुना जाए, कौन सा दिन हो, कौन सा महीना हो, कौन सा वर्ष हो, कौन सा स्थान हो। कहा महाराज ये जो महीना चल रहा है ये तो सर्वोत्तम महीना है और वो भी माँ गंगा का सन्मुख द्वार, माँ गंगा के द्वार बैठ करके, माँ गंगा के सन्मुख बैठ करके, वो भी माघ का महीना हो और तीर्थों की राजधानी हो, तीर्थों के राजा प्रयागराज हो और ऐसी भूमि में बैठ करके कथा का गान हो जाए, कथा का श्रवण हो जाए। मानो ये जीवन की इससे बड़ी उपलब्धि क्या हो सकती है। यही कथा हम इस तीर्थ के अलावा प्रयागराज में कहीं भी गाएं, उसकी श्रेष्ठता इतनी नहीं जितनी इसकी है। क्यों? सामने सन्मुख माँ गंगा प्रवाहित हो रही है, कल कल निनादिनी। माँ गंगा की गोदी में बैठ के हम लोग जहाँ बैठे हैं
ये माँ गंगा का गर्भगृह है। हम लोग माँ गंगा के गर्भ में बैठे हैं, गोदी में बैठे हैं। और ये तीर्थों के राजा प्रयागराज है। माघ का सर्वोत्तम महीना, सर्वश्रेष्ठ महीना, इसमें कथा सुनने का संयोग मिल जाए, भला इससे बढ़ के सौभाग्य गाने का, सुनने का और कुछ नहीं हो सकता। कहा महाराज फिर ये तो कौन से महीने में कैसे सुनने का? क्या खा के सुना जाए, क्या पी के सुना जाए? कहा अगर शरीर स्वस्थ है, जल पी के, वायु पी के, घी पी के, दूध पी के, जल पी के, भोजन फलहार जिस प्रकार से शरीर स्वस्थ हो उस प्रकार से कथा श्रवण करो। और कहा महाराज ये पर्दा खुलवाओ, जरा पर्दा खुलवाओ, थोड़ा ये धुआं निकल जाए, नहीं तो इससे में इन लोगों का गला पकड़े। और ये सुंदर भगवान की कृपा से ऐसा संयोग बना हम सभी को एक कथा गाने का। ये पर्दवा उठा दीजिए सब। और महाराज इस तीर्थ में बैठ के सुंदर कहा महाराज जिसमें हमारा शरीर स्वस्थ हो वही। फिर कहा महाराज श्रोता कैसा हो, सुनाने वाला कैसा हो? कहा वक्ता विप्रो, ब्राह्मण वक्ता कैसा हो? विप्र हो, ब्राह्मण हो, वेद शास्त्र विशुद्ध कृत, विरक्तो वैष्णवो विप्रो, वेद शास्त्र विशुद्ध कृत, विरक्त वैष्णव सुंदर ब्राह्मण। कहा महाराज फिर श्रोता भी, श्रोता और वक्ता के बारे में कहा वक्ता भी श्रेष्ठ यम नियम पालन करने वाला हो, अपने मन और चित्त और बुद्धि को श्रेष्ठ बना करके वक्ता भी गागर में सागर भरने का प्रयास करे। वक्ता और श्रोता के विधान को बताया। कहा महाराज इस यज्ञ को सहज रूप में विनम्र बन करके गाना चाहिए, विनम्र बन के सुनना चाहिए। इस प्रकार से भागवत के इस मंगलमय महात्म्य में, ये कहाँ से लिया गया? ये भागवत का नहीं है, ये पद्म पुराण स्वयं इसकी व्याख्या करते हैं। और जो बड़ा होता है ना वो अपनी बड़ाई नहीं करता, बड़ा बड़ाई ना करे अरु बड़े न बोले बोल। भागवत की कथा ये भी महात्मा पद्म पुराण से लिया गया है, भागवत का प्रसंग नहीं है। स्वयं ये पद्म पुराण भागवत की महत्वता का वर्णन करते हैं। इस प्रकार से ये भागवत के मंगल में महात्मा को वंदन किया। और प्रथम श्लोक, प्रथम अध्याय मंगलाचरण श्लोक का वर्णन किया। जन्मादस्य यतोन्वयादितरतः चारथे स विघ्नस्वराट् तेने ब्रह्मर्यादि कवये मुह्यन्ति यस्सूरयो तेजो वारिमृदां यथा विनिमयो यत्र त्रिसर्गो मृषा धाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहकं सत्यं परं धीमहि। इस पहले श्लोक में वंदन किया, मंगलाचरण किया। किसका? प्रथम में, मध्य में, अंत में किसका मंगलाचरण किया? तेजो वारिमृदां यथा विनिमयो यत्र त्रिसर्गो मृषा धाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहकं सत्यं परं धीमहि। कहा महाराज जीवन की सबसे बड़ी उपासना क्या है? जीवन का सबसे बड़ा कर्मकांड क्या है? जीवन की सबसे बड़ी तपस्या क्या है? क्या 5 घंटे गंगा स्नान करना धर्म है क्या? क्या 5 घंटे मंदिर की चौखट में जा करके पड़े रहने का नाम धर्म है क्या?
कहा महाराज क्या दिन रात हाथ में माला लेकर के जपने का नाम धर्म है क्या? कहा नहीं। जीवन का सबसे बड़ा धर्म, जीवन की सबसे बड़ी उपासना, जीवन का सबसे बड़ा कर्मकांड क्या है? इस प्रसंग से कहा न राम का वंदन, न कृष्ण का वंदन, न शंकर का वंदन। जीवन की सबसे बड़ी उपासना, जीवन का सबसे बड़ा कर्मकांड सत्यम परम धीमहि। सत्य के सत्मार्ग पर बने रहें। तो कैसे बने रहेंगे? सत्य का संभाषण, असत्य संभाषण न करें, सत्य के सत्मार्ग पर चलते रहें। यही जिसके जीवन में सत्य की रक्षा हो गई, सत्य को हमने बचा लिया, वही जीवन की सबसे बड़ी उपासना, वही कर्मकांड, वही ध्यान, वही तपस्या, वही गंगा स्नान। तुलसी ने लिखा कि धर्म ने दूसर सत्य समाना। धर्म न दूसर सत्य समाना। धर्म ने दूसर सत्य समाना। धर्म न दूसर सत्य समाना। धर्म ने दूसर सत्य समाना। धर्म न दूसर सत्य समाना। आगम निगम पुराण बखाना। आगम निगम पुराण बखाना। आगम निगम पुराण बखाना। आगम निगम पुराण बखाना। पुराण बखाना मैया पुराण बखाना। पुराण बखाना मैया पुराण बखाना। धर्म ने दूसर सत्य समाना। धर्म न दूसर सत्य समाना। आगम निगम पुराण बखाना। आगम निगम पुराण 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 बखाना। धर्म न दूसर सत्य समाना। आगम निगम पुराण बखाना। जिसके जीवन में सत्य का प्रतिपादन हो गया, सत्य की रक्षा हो गई, वही सबसे बड़ा जीवन का धर्म है, गंगा स्नान है, उपासना है, कर्मकांड है। भागवत के प्रथम श्लोक में न राम का, न कृष्ण का, न शंकर का, न किसी का वंदन नहीं किया। कहा महाराज इन सभी को प्रणाम करते हुए, भागवत के इस प्रथम श्लोक को प्रणाम करते हुए हम लोग कल से समय से उपस्थित होंगे। 2 बजे से लेकर के और 6 बजे तक का कल से हम लोग पुनः ये जो आज का सुंदर समय हम सभी को मिला, ये बड़े ठाकुर जी की बड़ी कृपा के बाद और हमारे डॉक्टर मनोज शुक्ला जी, हमारे विवेक भैया जी, या जो भी हमारे माताश्री का ये प्रयास हमारा पूरा रहेगा। हम वैसे तो बालक तो है ही हैं, पर माँ गंगा के सामने बैठ के भला प्रयास रखता हूँ कि हे माँ गंगा, आपने सुंदर जीवन दिया ब्राह्मण घर परिवार से, तो प्रयास ये रहता है जो टूटी फूटी वाणी, इधर उधर की बातों में समय न जाए, कथा प्रसंगों का जो भी समय मिले उस पर तो बंधु ये हमारा पूरा प्रयास रहेगा। और 3 तारीख तक हम सब लोग इसमें अवगाहित होंगे, गोता लगाएंगे बड़े आनंद के साथ, बड़े उमंग उत्साह के साथ। और हमारे मनोज भैया ने, विवेक भी बड़ी सुंदर व्यवस्था बनाया है। हम लोग पूरा प्रयास करेंगे इसका आनंद लेने के लिए। चलिए 2 बार ठाकुर जी के नामों का स्मरण और फिर
परमात्मा की कृपा से कल ठीक 2 बजे उपस्थित होंगे। और कल से हम लोग आज वेदियों का पूजन, मंगल कलश यात्रा, दिव्य कलश यात्रा का आज भैया लोगों ने बड़े सुंदर हाथी घोड़े गाजे बाजे के साथ माँ गंगा का दर्शन और परिक्रमा हम सभी लोगों ने किया। संतों की सन्निधि को प्राप्त करते हुए, माँ गंगा से प्रार्थना करते हुए और यहाँ के प्रयागराज के कोतवाल हमारे बड़े हनुमान, बड़े सरकार, उनके भी चरणों में हम सब लोगों ने हाजिरी लगाया। 2 बार प्रभु के नामों का स्मरण और फिर जैसी ठाकुर जी की कृपा कल हम लोग सब लोग सीताराम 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 जय सीताराम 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 देखिए ये महामंत्र है और इस महामंत्र को सारे लोग मस्ती से ताली बजा करके, और ऐसे नहीं हम लोग ऐसे बैठे मानो कितनी ठंडी पड़ रही है, ऐसे समिटे समिटे। बहुत सर्दी ज्यादा हो गई क्या? अभी तो आज क्या बढ़िया धूप निकली है। कल तो जो ठंडी थी, हम और मनोज भैया ने बोला ऐसी सर्दी हो जाएगी कैसे काम चलेगा, लेकिन आज बढ़िया देखो सूर्य नारायण भगवान ने बड़ी कृपा किया। फिर इतने ठंडे ठंडे नहीं, सारे लोग हाथ उठा के सीताराम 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 जय सीताराम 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 जय सीताराम राजा राम राजा राम राजा राम जय राजा राम राजा राम राजा राम राजा राम जय राजा राम जय हो सीताराम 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 जय सीताराम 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 जय सीताराम राजा राम राजा राम राजा राम जय राजा राम राजा राम राजा राम राजा राम जय राजा राम मोरी छोड़ो न भैया सिया की सैया, मोरी छोड़ो न भैया सिया के सैया मोरी छोड़ो न भैया सिया की सैया, मोरी छोड़ो न भैया सिया के सैया मोरी छोड़ो न भैया मोरी छोड़ो न भैया अवध सैया, मोरी छोड़ो